शाम हो गया, अभी हम लोग घूम ही रहे हैं और ये ग्राउंड है एक, देखिए आपको ग्राउंड दिखाता हूँ। फ्रेंड्स नमस्कार, आज का दौर है इगतपुरी रेन फॉरेस्ट रिसोर्ट पे जा रहे हैं हम लोग। शनिवार रविवार का 2 दिन के लिए हमने बुक कराया है। तो अभी हम लोग थाना आने वाले घोरबंदर रोड क्रॉस कर रहे हैं। तो अभी थोड़ा तो रोड तो ठीक ठाक है, खाली है। अब ये हाईवे पे जाके देखते हैं क्या है। चले इगतपुरी करीब 150 के आसपास है, जैसा कि हमको अंदाज लग रहा है इगतपुरी रिसोर्ट। तो बहुत दिन से घर में बंद थे तो सोचे चले जाना, शनिवार रविवार 2 दिन छुट्टी बना के आएंगे। तो हम लोग अभी चले इगतपुरी के लिए। Don't play with my heart, baby. I should have known from the start, darling. Make a fight higher and higher, let it go. Can't deny it before the start, let it go. कसारा घाट, यहाँ से घाटी चालू होता है कसारा घाट। 18 किलोमीटर और हमको जाना है। देखिए अभी बारिश के दिनों में एकदम हरियाली रहती है, हरा हरा हरा। नहीं गर्मी आ गया ना, गर्मी में बंजर के ऐसा दिख रहा है। ये देखिए घाटी काफी शानदार नज़ारा है, बहुत बढ़िया। ये बरसात में बहुत अच्छा लगता है और अभी भी बढ़िया है। इधर इगतपुरी स्टेशन आगे मिलेगा, इसके बाद इगतपुरी आएगा। घाटी पार करने के बाद हम लोग इगतपुरी आएंगे। इसके बाद विजय पे मिलेगा। चढ़ाई तो इसके बाद और एक चढ़ाई आएगी। ये तो छोटा सा चढ़ाई है। पहले यहाँ बहुत जाम लगता था, अब तो नया रोड बन गया दोनों वाला। यहाँ से कसारा ही चालू है, लेकिन असल चढ़ाई आगे है। चलिए आगे आपको दिखाते हैं असली चढ़ाई। यहाँ से घाटी स्टार्ट, कसारा घाट जिसको बोलते हैं। ट्रेन से भी आते हैं तो दिखता है ये। पहले बहुत जाम रहता था। अभी लेफ्ट साइड में कुछ दूर के बाद रेलवे लाइन दिखेगा, जो या बहुत सारा टनल है। और वाकई तारीफ करना पड़ेगा इंजीनियरिंग का, क्या बनाया था। ऐसी पहाड़ी से रेलवे लाइन को लेके गुजारा है। आपको दिखाते हैं 5 मिनट के बाद। ये चढ़ाई के बाद दिखने लगेगा। गाड़ियों की स्पीड में कोई कमी नहीं, सारी गाड़ियाँ 80, 90, 100 की स्पीड से कम नहीं चलता है। 1 में हो गया तो और भी स्पीड हो गया। पहले तो अभी दिखेगा आपको रेलवे लाइन। यहाँ पे बहुत जाम रहता है लेफ्ट साइड से। तो रेलवे ब्रिज दिख रहा है ना लेफ्ट साइड में, वो जो सामने दिख रहा है वहाँ से रेलवे लाइन क्रॉस करती है। तो दिखाते हैं
अंदर हो गया ये। और कमाल। Don't play with my heart, baby. I should have known from the start, darling. Play the fight higher and higher. Let it go. Can't deny what's left. Let it go. Don't play with my heart, baby. I should have known from the start, darling. Play the fight higher and higher. Let it go. Can't deny what's left. Let it go. हम लोग पहुंच गए रेन फॉरेस्ट। रेन फॉरेस्ट के गेट पे हैं। ये एंट्रेंस है इसका, और ये अंदर का दृश्य। सामने लेफ्ट साइड में पार्किंग है। दिस इज सिक्योरिटी गार्ड, और ये पार्किंग एरिया। हमारी गाड़ी इधर लगी हुई है। ये रिसेप्शन है, जैसे कि आप देख रहे हैं। ये रिसेप्शन है, ये पूरा बिल्डिंग आगे, और ये सामने ये पार्किंग, कार पार्किंग, और ये पार्किंग एरिया है। ये सामने पूरा देख रहे हैं कॉटेज तीनों तरफ, चारों ओर। ये रिसेप्शन, ये बिल्डिंग कौन लग रहा है ना। This is reception। ये वेटिंग एरिया अंदर का, तो पूरा वेटिंग एरिया।